फिर मैडम जी तुम्हारा हुस्नगर जो अंगारा है ना, तो इसे पानी में डाल दो, ठंडा हो जाएगा। ठीक है। बस चचा पीछे खड़े हैं ना, वही यही सोच रहे होंगे क्या बवासीर बना दी हो, साला हाथ झंझना जाता है। अरे इस लड़की से अच्छे तो हमारे चचा हैं यार, फिर नशे कर लेते हैं सस्ते वाले। सरप्राइज सरप्राइज मदरफकर, चूतिया इज बैक। चचा सोच नहीं आ रहे, पता नहीं से मार खाए से बेटर है साला खुदे सर्वर फोड़ दे, डरा दिए। ठीक है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार।